हेलो दोस्तों, यहीं पे हमारे पास है होंडा एक्टिवा और इसमें एक छोटा सा प्रॉब्लम की वजह से हमें पूरा इंजन को ओपन करना पड़ा था। कौन सा ये प्रॉब्लम है वो दिखाते हैं और उसको कैसे सॉल्यूशन करते हैं उसकी सारी जानकारी आज के इस वीडियो में हम देते हैं। अब दोस्तों ये है हमारे पास क्रैंक, इसको क्रैंक बोलते हैं और यहीं पे इस साइड जो है वो मैग्नेट लगती है, तो मैग्नेट शाफ्ट है। इस साइड को मैग्नेट शाफ्ट बोलते हैं। यहीं पे एक चक्कर रहता है जो कि ऑयल पंप पे लगता है और उसके नीचे की साइड एक बेरिंग रहता है और ठीक इसी साइड हमारे पास दूसरी एक शाफ्ट है जिसमें क्लच रोलर वगैरह बीटता है। तो यहीं पे ये वाली शाफ्ट है उसमें सेल्फ का चक्कर भी लगता है, तो वो ये शाफ्ट जो है वो बेंड हो चुकी थी। अब इसमें क्या हो रहा था, सेल्फ जब भी लगाते थे ना तब सेल्फ में से आवाज़ आ रहा था, बेंडेज और चक्कर का आवाज़ नॉइज आ रहा था। यहीं पे इसी तरह ये चक्कर लगता है जो कि सेल्फ चक्कर बोलते हैं हम, और उसके ऊपर बेंडेज लगता है। बेंडेज पहले घूमता है और ये जो क्रैंक है इसको घुमाता है। तो ये जो वाली शाफ्ट है इस साइड की क्रैंक की, वो बेंड हो चुकी थी, तो इसको हमने पहले भी 2-3 बार ऐसे ही थ्रू करवाया खड़ी गाड़ी में, बट फिर भी ये थ्रू नहीं हो रही थी, वापस बेंड हो जाती थी। तो इसी वजह से हमने पूरा इंजन को ओपन करा है और इसमें क्रैंक रोड जो है वो नया डाला है। यहीं पे आप देख सकते हो आरोमा का क्रैंक रोड डाला है और ये शाफ्ट जो है वो लेथ वाले ने थ्रू किया है। तो अभी हम इसको फटाफट फिटिंग कर लेते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम आता है तो आप इसी तरह क्रैंक को ओपन करके इसको थ्रू करवा सकते हो। और यहीं पे ये है हेड ब्लॉक इसका, यहीं पे आप देख सकते हो पूरा हेड और ब्लॉक। तो बाकी पैकिंग वैकिंग नया डाल के ऐसे ही इसको करते हैं फिटिंग। बीच वाला चैम्बर में पैकिंग वैकिंग नहीं रहता है। बाकी एक चीज़ और भी हमें चेंज करनी है जो कि यहीं पे आपको मैं दिखा देता हूँ। ये जो CDI है उसकी वजह से भी काफ़ी बार बेक मारता है, उसकी वजह से भी क्रैंक का जो शाफ्ट है वो बेंड हो जाता है। तो इसको भी हम जेन्युइन डालेंगे, इसको भी हम चेंज करेंगे। आपके साथ भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम बार बार आ रहा है तो यहीं पे इसी तरह आप इंजन को ओपन करके क्रैंक को थ्रू करवा के जेन्युइन CDI डलवा के इतना प्रॉब्लम सोल्व कर सकते हो।